यहाँ से निकल पड़ी है, फुल ट्रिगर मैंने दबा दिया दोस्तों। वाह अरे बाप रे, ये तो काफी खतरनाक तरीके से क्रैश हुई है। क्या ही खतरनाक साइड फ्लिप मारी यार। ओहो पर यहाँ पे आके देखो गाइस, ये क्रैश हो चुकी है। अब मेरे को एक्समैक्स के साथ एक और बार जंप लगाना है। देखते हैं गाइस इस बार ये सही से लैंड हो पाएगी या फिर नहीं। ओह माय गॉड। तो ये रहा इसका स्लो मोशन, आप देख सकते हो इसने पूरी तरीके से रैप को हिला के रख दिया है। ओ भाई देख रहे हो कितनी ऊपर तक ये हवा में उड़ के गई है।